दोस्तों, आप यहाँ देख रहे हैं पक्षी को। पक्षी यानी बर्ड्स कभी पेशाब नहीं करते। जी हाँ, उनके शरीर में मूत्राशय यानी यूरिनरी ब्लैडर होता ही नहीं। तो फिर शरीर का वेस्ट यानी अपशिष्ट कहाँ जाता है? असल में पक्षियों का शरीर बहुत हल्का होता है, उड़ने के लिए ही डिजाइन किया गया है। इसलिए वो पानी को मूत्र के रूप में अलग नहीं करते, बल्कि यूरेट नामक सफेद गाढ़े पदार्थ के रूप में मल के साथ निकाल देते हैं। आपने देखा होगा, सफेद रंग का जो निशान उनकी बीट में होता है वो पेशाब ही होता है। एक ही रास्ता मल और मूत्र का। प्रकृति ने पक्षियों को कितनी होशियारी से डिजाइन किया है। हल्के शरीर, तेज उड़ान और अनोखा उत्सर्जन तंत्र। वाकई प्रकृति का विज्ञान अद्भुत है, समझ लेना भाई।